नमस्कार। बराक घाटी के हिंदी साहित्य जगत में उमाकांत तिवारी जी का नाम उल्लेखनीय है। गद्य और पद्य दोनों में उनकी अनेक रचना प्रकाशित हुई है। सिवाय हिंदी के संस्कृत में भी कविताएं और अन्यविध रचना लिखते हैं। वे हिंदी, अंग्रेजी, बांग्ला और संस्कृत भाषा के ज्ञाता हैं। स्वभाव से मजाकी पर चिंतन मनन में गंभीरता उनकी प्रकृति है। हल्के ढंग से व्यंग भरे शब्दों में वे अपने भावों को संप्रेषित करते हैं। जिंदगी का मोड़ उपन्यास, जिसे उमाकांत जी ने लिखा है, बराक घाटी का पहला एवं बालार्क प्रकाशन का दूसरा उपन्यास है। उमाकांत तिवारी जी पिछले कई सालों से अस्वस्थ चल रहे हैं, जिससे साहित्य संरचना में पूर्ण रूप से लग नहीं पाते। हम ईश्वर से प्रार्थना करते हैं कि वे शीघ्रातिशीघ्र पूर्ण रूप से निरोग हों और घाटी को अपनी साहित्यिक कीर्ति से समृद्ध करें। आज यहाँ उनकी कुछ कविताएं प्रस्तुत कर रही है कल्याणिया वंदना पंकज वर्मा। नमस्कार। श्री उमाकांत तिवारी जी की कविता आह्वान। कोरा कागज को गंदा ना करो, समय स्याही ना बर्बाद करो। लिखना है तो लिखो दधीची मुनि की अस्थि कलम से। उसमें भर दो दलित निष्पेषित का शोणित। धरा आकाश को टंकार ध्वनि से करो निनादित। जगा दो विश्व में सिहरन, बनाओ डंका विश्व ब्रह्मांड में। आ जाए आंधी और तूफान, हो जाए नामर्द खूंखारों का नाश। जले होली बहे रक्त गंगा, आ जाए प्रलय ज्वार। हो जाए शुद्ध यह धरती, प्रवाहित हो शुद्ध हवा पानी। मिटे विस्मता धरती बने सुजला सुफला। प्रतिष्ठा हो राम राज्य का, संहार हो आसुरिक शक्ति की। भाई लिखो पर कोरा कागज को गंदा ना करो, वक्त को बर्बाद ना करो। चाहत। चाहत है तुझे बिठाऊं हृदय कमल में स्वर्ण मंदिर बनाकर। दिव्य मणि मुक्ता रंजित सिंहासन पर। चाहत है हृदय कमल से निकले, गंगा जल से स्थापित करूं। चाहत है तुझे अर्घ दूं करबद्ध भावनाओं से। चाहत है करो बंधन नवरस छंद ताल मात्रा से। चाहत है तेरी प्रीति उपजाऊं मन के अंत स्थल में रहने वाले राधा कृष्ण की बांसुरी से। चाहत है गीत गाऊं वीणा पानी की वीणा मूर्छना से। गूंजूं कबीर और तुलसीदास बिहारी की भक्ति भाव से। चाहत है रंजित करूं मन के अंदर सदा पंचम स्वरों में गाती कोयल के कुकू रव से। चाहत है तुझे कराऊं सैर सागर महासागर के तरंगों से। चाहत है भेजूं देश विदेश बादल और उन्मत्त पवन के झोंकों से। चाहत है बनो तुम विश्ववरेण्य, टूट जाए
सभी देश के लकीरें, मातृ बंधन में हो जाए सभी आबाद। आग। आग के भिन्न भिन्न रूप होते हैं। वह भी एक आग है जो जन जन में, अंग अंग में, बाग बाग में, फल फूल में भाव उगाती है, रंग भर देती है। क्षण क्षण में, पल पल में, कण कण में, प्राण प्राण में, ध्यान में, म्यान में। एक आग वह है जो सूर्य की किरणों के सहारे ग्रह नक्षत्र में, चांद ताराओं में कालीन बिछा देती है। वह भी एक आग है जो कविता की पंक्तियों में, कोमल कलियों में, किसलयों में अंगड़ाई भर ललकारती है, सृष्टि सुख संचारित करती है। एक आग वह है जो हिंस्र प्राणियों की इच्छाओं में, धनुष टंकारों में, अस्त्र शस्त्रों में पैठ हजारों के संहार कर शांत होती है। एक आग वह है जो शब्द छंद रस में कलकल छल छल हृदय तंत्री को जोड़ती है। कविता मानस पट की गंगा यमुना की धारा बन बहती तारन करती है। दीवार। शीता तप नियंत्रित क्रिय, फूल पर गुनगुनाता मधु पी रहा था। कोयल की कूक घनघटा बन तनमन पर हवा में मतवाली लहर रात सुहागन सवार हुई। जंग छिड़ने लगी, बजने लगे झाल करताल, काड़ा नगारा, मृदंग ढोल। बिजली चमकने लगी, लकीरें डहने लगी। दो अजनबी सूखे ज्वार में डूबने उतरने लगे। दृश्य बदला। उभर आती है चिथरे मटमैल पोशाक में। एक बुढ़िया झांकने लगी दर्पण की ओट से। मेरे मातृत्व के चिन्हों को देखो, बढ़ रहा मेरा प्यार, फैल रहा, हो रहा उदार, दिगंत तक हो जाएगा विस्तार। मेरे साथ रहो मेरे साथी। चल पड़े दोनों, ताल तलाव, हरियाली, सूखे पर्वत पहाड़। अचानक बुढ़िया गायब हो गई। मैं चिल्लाया, कोई है, मदद करो। अनेक आए, मेरी जुबान को वो समझ नहीं पाए। बन गई एक दीवार। वह दीवार सिमटने लगी, चापने लगी। मैं कराहने लगा। इतने में मेरी पत्नी ने झकझोरा, उठो उठो, स्वप्न देख रहे थे क्या? शिव शिव। होली। होली हिली मिली गोली गिली है। होली रंग बिरंगी रेली है, केली है। होली फल फूलों की टोली है। होली हाहा है, ही है, ही हू है। होली हुड़दंगों की चोली है। होली हर गौरी का मधुर लोरी है। धूम मचाने वाली बोली है। होली बसंती हवा है, जवा है। होली सरररर पम है। होली आई है, ढोलक को खूब बजाओ, झाल मंजीर झूम जाओ। नाचो कूदो धूम मचाओ, पुआ पकवान खूब खाओ। होली आई है सरररर। नमस्कार।